हेलो गाइस, आज की वीडियो के अंदर हम वायरिंग डायग्राम लेकर आए हैं। हम आपको दिखाएंगे कि हमारे पास कौन से वायरिंग डायग्राम है। दोस्तों, ये होंडा एक्टिवा 6G BS6 का वायरिंग डायग्राम है। दोस्तों, हमने उसके ऊपर लेमिनेशन करा के रखा है दोस्तों। और एक दूसरा है दोस्तों वायरिंग डायग्राम HF डीलक्स BS6, ये है इलेक्ट्रिक स्टार्ट का है। और दोस्तों दूसरा है हमारे पास वायरिंग डायग्राम HF डीलक्स BS6 इलेक्ट्रिक स्टार्ट प्लस I3S। और उसके ऊपर दोस्तों है वायरिंग डायग्राम HF डीलक्स BS6, ये है किक स्टार्ट। और दोस्तों और एक दूसरा भी है हमारे पास पल्सर 220 वायरिंग डायग्राम BS4 का है, ये पल्सर का। और दोस्तों एक दूसरा भी है वायरिंग डायग्राम फैशन BS6, दोस्तों ये फैशन का है। और ये है दोस्तों वायरिंग डायग्राम स्प्लेंडर BS6, ये दोस्तों किक स्टार्ट का। और उसके पास दूसरा है वायरिंग डायग्राम BS6 इलेक्ट्रिक स्टार्ट। और दोस्तों ये है वायरिंग डायग्राम एक्टिवा का है दोस्तों, BS4 का है। यहाँ पर दोस्तों एक्टिवा 3G, ये दोस्तों एक्टिवा 3G का वायरिंग डायग्राम है हमारे पास। दोस्तों हमारी वीडियो को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि उसके ऊपर हम बहुत सारी वीडियो बनाने वाले हैं। अगर हमारी चैनल अच्छी लगे तो दोस्तों, हमारा वीडियो अच्छा लगे दोस्तों, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि हम बहुत सारे उसके ऊपर वीडियो बनाने वाले हैं। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर।